ये चाइना का आज तक का सबसे बेस्ट इन्वेंशन है। इसको बोलते हैं प्रेजेंट स्टिक्स। ये डॉग्स पे लगाते हैं ताकि डॉग्स भाग तो सके लेकिन काट ना सके। इसमें किसी को भी हार्म नहीं होता है, जैसे पेट लवर्स है उनकी फीलिंग्स को हार्म नहीं होता है, इवन डॉग को भी हार्म नहीं होता है। इसमें कुछ स्मार्ट डॉग्स ने एक तरकीब लगाई है जिससे वो फास्ट भाग सकते हैं। वो क्या करते हैं कि स्टिक को मुंह में ले लेते हैं और भाग सकते हैं, लेकिन उसमें भी एक लूप होल है कि वो काट नहीं सकते। इफ आप मुंह में लेके भागोगे तो काट नहीं पाओगे, और आप किसी को काटने भागोगे तो आप भाग नहीं पाओगे। रीजन है ये स्टिक अटकती रहेगी। और इसमें भी एक ग्रेड है कि जितनी हैवी लकड़ी या जितना हैवी वेट होगा, मतलब उतना ही वो डॉग खूंखार या काटता है लोगों को। एंड इनसे लोग ये भी जज कर पाएंगे।